अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? अभी बस ठीक है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, तबीयत से ठीक है। आपकी एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल खान कैटल एंड डेयरी फार्म। आज आपको इन्फॉर्मेशन देनी है इंशाल्लाह आपको कि इनका फीडिंग प्लान जो है, इनका मिल्किंग एनिमल्स का क्या है। तो वीडियो को आपने एंड तक लाजमी देखना है। अगर आप नए हैं चैनल पे तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। और अपनी कमेंट में लाजमी राय दिया करें। तो चलें व्यूअर्स, वीडियो को शुरू करते हैं। ये देखें, ये आपको फीडिंग प्लान इसका आपको बताते हैं कि इसका फीडिंग प्लान जो है ये कितना होना चाहिए एनिमल का, एनिमल के हिसाब से कितना वंडा होना चाहिए और कितना इनको जो है साइलेज इनको देना चाहिए। तो साइलेज के बारे में सबसे पहले बात करते हैं कि साइलेज किस तरीके से इनको देना चाहिए। साइलेज जो है ये कम से कम इनकी 24 घंटे की जो डोज़ है वो 24 घंटे की इनकी डोज़ साइलेज की आएगी। 25 से 30 केजी, 35 केजी एक मंथ तक भी खा जाती हैं ये। 30 से 35 एक एवरेज है, कम ज़्यादा करके। तो वो इनको जो है ना, हमारा जो माल तैयार होता है तो उसमें हमारा 24 घंटे का एक ही दफ़ा इसमें माल तैयार होता है। सबसे पहले साइलेज को जो है, हमारा साइलेज को हम बिछाते हैं नीचे, ठीक है। तो और उसके ऊपर जो है मिनरल्स का इस्तेमाल करते हैं। मिनरल्स में आपको बताते हैं कि मिनरल्स में क्या क्या चीज़ें इसमें डालनी चाहिए। मिनरल्स कोई भी कंपनी का, किसी अच्छी कंपनी का आप मिनरल ले लें। मिनरल के बाद आपने डीसीपी पाउडर लेना है। डीसीपी पाउडर के बाद आपने टॉक्सन बाइंडर लेना है। टॉक्सन बाइंडर के बाद आपने मीठा सोडा लेना है। ये 4 ऐटमें आपने ज़रूरी आपने इस्तेमाल करनी है। लाजमी आपने साइलेज के अंदर ये चारों चीज़ें आपने लाजमी डालनी है। और इनकी आपको डोज़ बता देते हैं कि इनकी डोज़ कितनी होनी चाहिए। इनकी ये जो 4 आइटमें जो मैंने आपको बताई हैं ना, इन 4 आइटमों की जो डोज़ है फ़ी एनिमल के हिसाब से 150 ग्राम की डोज़ होनी चाहिए। 150-60 ग्राम की डोज़ लाजमी कंफर्म इसकी होनी चाहिए, ठीक है। और इसके अंदर तूड़ी और साइलेज और ये मिनरल्स, डीसीपी पाउडर, टॉक्सन बाइंडर और मीठा सोडा, ये 4 आइटमें आपने लाजमी इसमें मिक्स करनी है। तूड़ी भी इसमें मिक्स करनी है। इसका एक टीएमआर इसका बना के मिक्सिंग करके ये आपने खुरली में आपने डाल देना है, ठीक है। तो ये हमारा जो इसका तरीक़ेकार है ये तो इसका हो गया अपना साइलेज का, ठीक है। अब आ जाती है बात इसकी वंडे की। अब वंडा आपने किस तरीके से डालना है। वंडा अगर तो आपका अपना मिल्किंग आपकी सेपरेट नहीं होती, क्योंकि हमारी तो मिल्किंग सेपरेट होती है। ये देखें, हमारी मिल्किंग के लिए हमारा मिल्किंग पार्लर ये देखें इस तरह बनाया हुआ है हमने तो मिल्किंग पार्लर। तो वंडे के लिए तो हमारी गाय इधर आके देखें, इधर से वंडा खाती हैं। वंडा खाने के बाद अगर हम इनको वंडा डाल देते हैं उधर ही, तो फिर जो है इधर ये चुआई वाली जगह पे हमारी इधर नहीं आएंगी ये गायें, ठीक है। तो इनको एक आस होती है इनको कि उधर जाएंगे तो वंडा भी मिलेगा। तो ये उधर वंडा भी खाती हैं और वंडा खाते ही हमारी जो है इधर से ये देखें ये चुआई होती रहती है। तो ये वनडे का इसका तरीक़ेकार हम तो इस तरीके से देते हैं। बाकी आपको यही मशवरा है कि आप लोग भी इसी तरीके से इसकी मिल्किंग आप सेपरेट करें। सेपरेट करके वंडा आप सेपरेट खिलाएं इनको। और साइलेज जो है, साइलेज, तूड़ी, मिनरल्स वगैरह वो अलग आप इसमें ऐड करें। अब वनडे की बात करते हैं कि वंडा आपको कितना देना चाहिए इसको। तो वंडा जो है इनको जो रिक्वायर्ड है, इनको 3 किलो दूध पे 1 किलो वंडा लाजमी ये एक जानवर की रिक्वायर्ड है, लाजमी देना चाहिए आपको, ठीक है। चाहे वो पूरे दिन का हो या वो एक टाइम का हो। अगर तो पूरे दिन में अगर उसका 15 किलो 2 टाइम चुआई में, मतलब उसका 15 किलो दूध है, तो आप पूरे दिन का उसको जो है अपना 5 किलो वंडा बनता है। 3 किलो दूध पे 1 किलो हो गया। 15 किलो दूध के ऊपर 3 किलो अपना 5 किलो तकरीबन वंडा हो गया। 5 किलो वंडा ये इसको जानवर का रिक्वायर्ड है। तो ये आपने लाजमी इसको जो है इनको देना चाहिए। अगर तो जानवर एक टाइम में 15 केजी दूध दे रहा है आपको, 15 लीटर आपको दूध दे रहा है, तो आपको 5 किलो वंडा जानवर को लाजमी खिलाना चाहिए, ठीक है। और माल साइलेज वगैरह वो खुला इनके आगे पड़ा होना चाहिए, 24 घंटे इनके आगे होना चाहिए।
ये नहीं कि ख़त्म होगा पहले ये खाएंगी फिर दोबारा वो डालेंगे, तो ये अल्हम्दुलिल्लाह वैसी सफाई हो जाती है हमारी तो वैसे भी। तो बाकी फार्मर से यही हमारा मशवरा है, बाकी फार्मर को यही कहेंगे कि आप इसी तरीके से इनको माल डालें, खुला करें, और अल्हम्दुलिल्लाह कोई मसला मसाइल नहीं आएगा इंशाल्लाह। दूध की एवरेज भी सही रहेगी, दूध उल्टा प्लस होगा जब इनको खुराक अच्छी जाएगी। दूध जो होता है वो खुराक के सर पे ही होता है। जितनी अच्छी आप फीड देंगे, जितनी अच्छी आप फीडिंग करवाएंगे, वंडा जितना अच्छा देंगे, जितना ज़्यादा देंगे, इंशाल्लाह आपको दूध भी उतना अच्छा और उतना ज़्यादा ही आपको मिलेगा। तो ये हमारा प्लान था आज। अगर वीडियो अच्छी लगे तो आप कमेंट में लाजमी अपनी राय दिया करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करें वीडियो को। ये इसका तरीक़ेकार है इनका साइलेज का और वनडे का, ये हमारा इसका जो था ना आज का तरीक़ेकार था। तो इंशाल्लाह बाकी अगर कोई भी आपके कोई सवालात हों तो आप पूछ सकते हैं। बाकी वीडियो अच्छी लगे तो आप कमेंट में लाजमी बताएं, कमेंट में लाजमी बताइएगा, आप इसमें अपनी राय का इज़हार कीजिएगा। ये देखें, ये तरीक़ेकार है इनको फीडिंग देने का, ये इनका फीडिंग प्लान था। आज का टॉपिक हमारा यही था। तो आज की वीडियो का एंड करते हैं, हमें इजाज़त दें, अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।